आपका शुभ नाम? मेरा नाम है श्री राजू है। मैं सदन से का रहने वाला हूँ। और आपको क्या प्रॉब्लम है? मेरे को 7-8 साल पहले से हिप का बैक पेन था। उसमें मैं सिविल हॉस्पिटल में जाके स्कैन वगैरह भी किया था। उसमें मेरे को कोई फ़र्क नहीं पड़ा। उसके बाद एली मैम से मैं मिला। मैम ने मेरे को चैम्पियन ऑयल दिया था और 7 मंथ से मैं यूज़ कर रहा हूँ। उसमें बहुत फ़र्क पड़ा और मैं आगे भी, मेरा दोस्त जो भी है उनका रिलेशन में भी मैं बताया हूँ कि यूज़ कर लो। आपका कॉफ का भी कुछ हाँ, प्रॉब्लम? मेरा कॉफ का प्रॉब्लम था। वो कॉफ सिरप भी यूज़ करता हूँ, कोई भी प्रोडक्ट का अभी तक वो ठीक नहीं हुआ। फिर कॉफ नील ने मैंने यूज़ किया था। एक कॉफ नील है, इसको यूज़ किया था। उसके बाद मेरा कॉफ वगैरह अभी बिल्कुल नहीं है, अभी ठीक है। थैंक यू सो मच। थैंक यू।